ये वीडियो मेरे नए टेक्नीशियन भाइयों के लिए, ये मेरे ग्राहक की कंप्लेंट आई थी। अगर ये 3 बार लाइट ब्लिंकिंग कर रही है डिस्प्ले के ऊपर बिंदी वाली सैमसंग मॉडल के अंदर, इन्वर्टर के मॉडल के अंदर तो उसके अंदर कंफर्म होता है कि कंप्रेसर ख़राब है फ्रिज का। तो ये 555 लीटर है, सैमसंग कंपनी का फ्रिज है, डिजिटल इन्वर्टर। तो सब जगह हमने देखा था इसमें कूलिंग वगैरह बिल्कुल भी नहीं होती। ये मॉडल कंप्रेसर का होता है इसके अंदर। सैमसंग मॉडल कोई सा भी हो, अगर 3 बार लाइट डिस्प्ले ब्लिंकिंग कर रही है, 3 बार ब्लिंक कर रही है, तो उसका कंफर्म एरर होता है कि आपका कंप्रेसर ख़राब है। कंप्रेसर चेंज करने से ये दिक्कत दूर हो जाएगी। तो कंप्रेसर ख़राब हो चुका है इसका, कंप्रेसर चेंज करने के बाद ये एरर दूर हो जाएगा। और ये एरर जब भी आता है इसका मतलब होता है कंप्रेसर ख़राब है। 3 बार ब्लिंकिंग करने पे कंप्रेसर भी ख़राब होता है और पीसीबी भी ख़राब होता है, मगर 100% इससे कंप्रेसर ख़राब है, क्योंकि इसके डिस्प्ले पे जो एरर आ रहा है वो कंप्रेसर का आ रहा है। तो ये फ्रिज का कंप्रेसर